बाहर निकल। ये देखो पापा जैसा, ये भी अंदर ही बैठा। ओ ऊपर चढ़े बैठे। ओ ऊपर अंडी में से ऊपर से निकल के एक ऊपर चढ़ा बैठा। हाँ, दूसरा मुंडील आ रहा। चलो भाई, तुम्हें भी ये भी तैयार है। एक इसमें से बड़ा हो गया चूजा। वो तेरी, मुझे लगा है कि इसमें से भाग भी गया। मुझे लगा एक भाग भी गया। हाँ, निकल आया, मुझे लगा बाहर। ये 4 थे ना, ये 3 है। नहीं बेबे, 4 थे ये, गिनती पूरी है अपनी। 3 है इसमें तो। एक क्या उड़ गया क्या? ब्लू वाला नहीं। ये खाली है अभी। तीन नहीं भाई, नहीं। ये किस तरह हो सके? मेरी गिनती खराब थोड़ी है। येलो नहीं है, वो ऊपर वाली नानी अम्मा का। अच्छा अच्छा, 2 ये है, ठीक है। 2 3 4, 4 ही है, ठीक है। ये भी अंदर है। ये 4 बच्चे। ओए अंदर मुंडी कर। चलो गई है। 2 3 और 1 4 है। ये क्या चक्कर है? तेरे गोल चक्कर है। अच्छा, एक ये है ना, 2 ये 3 4 और 1 ये 5। हाँ ठीक है। चल भाई, पूरे हैं अभी, पूरे हैं।